नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल स्टडी के पॉइंट में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, हमारे वीडियो को दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और चैनल को भी दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों सब्सक्राइब करें। चलो शुरू करते दोस्तों इस वीडियो को। दोस्तों, इको फ्रेंडली रॉकेट अंगारा किस देश ने लॉन्च किया है? दोस्तों, इको फ्रेंडली अंगारा रॉकेट जो है किस देश ने लॉन्च किया है दोस्तों? तो यह दोस्तों रूस ने लॉन्च किया है। दोस्तों, बोकारो स्टील प्लांट किसकी सहायता से स्थापित हुआ? दोस्तों, जो बोकारो में स्टील प्लांट है दोस्तों, यह दोस्तों किसकी सहायता से दोस्तों स्थापित हुआ है? तो यह दोस्तों सोवियत संघ की सहायता से दोस्तों स्थापित हुआ है। दोस्तों, ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? दोस्तों, ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? तो ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना दोस्तों 1600 ईस्वी में हुई थी। दोस्तों, क्रोएशिया का सर्वोच्च नागरिक सम्मान किसे मिला है दोस्तों? दोस्तों, क्रोएशिया का सर्वोच्च नागरिक सम्मान किसे मिला है दोस्तों? तो किसे मिला है दोस्तों? राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी को मिला है। दोस्तों, शिमला समझौता किनके बीच हुआ था दोस्तों? शिमला समझौता किनके किनके बीच में हुआ था दोस्तों? तो शिमला समझौता दोस्तों इंदिरा गांधी और जुल्फिकार अली भुट्टो के बीच में हुआ था। दोस्तों, स्थायी बंदोबस्त कब लागू हुआ था दोस्तों? दोस्तों, स्थायी बंदोबस्त कब लागू हुआ था दोस्तों? तो यह लागू हुआ था 22 मार्च 1793 में। उस समय दोस्तों गवर्नर जनरल कौन था दोस्तों? तो उस समय जब गवर्नर जनरल थे लॉर्ड कॉर्नवालिस। कौन था दोस्तों? लॉर्ड कॉर्नवालिस थे। दोस्तों, वायुमंडलीय दाब किससे मापा जाता है दोस्तों? दोस्तों, वायुमंडलीय दाब किससे नापा जाता है दोस्तों? तो यह नापा जाता है दोस्तों बैरोमीटर द्वारा नापा जाता है। दोस्तों, गांधी जी ने असहयोग आंदोलन किस घटना के कारण वापस ले लिया था दोस्तों? दोस्तों, गांधी जी ने असहयोग आंदोलन किस घटना के कारण वापस ले लिया था दोस्तों? तो यह दोस्तों चोरी चौरा कांड के बाद वापस ले लिया था। दोस्तों, यह दोस्तों चोरी चौरा कांड कब हुआ था? तो यह दोस्तों 1922 ईस्वी में हुआ था। दोस्तों, 1847 की क्रांति के समय मुगल सम्राट कौन था दोस्तों? 1847 की क्रांति के समय मुगल सम्राट कौन था दोस्तों? तो कौन था? बहादुर शाह जफर था। दोस्तों, डेंटिस्ट किस दर्पण का प्रयोग करते हैं दोस्तों? डेंटिस्ट दोस्तों किस दर्पण का प्रयोग करते हैं तो दोस्तों? तो यह दोस्तों अवतल दर्पण का प्रयोग करते हैं। दोस्तों, ताशकंद समझौते पर किनके हस्ताक्षर हुए थे दोस्तों? जो दोस्तों ताशकंद समझौता हुआ था इसमें किनके हस्ताक्षर हुए थे दोस्तों? तो इसमें लाल बहादुर शास्त्री और अयूब खान के बीच में हस्ताक्षर हुए थे। दोस्तों, पॉलिटिक्स ऑफ जुगाड़ किताब किसने लिखी है दोस्तों? पॉलिटिक्स ऑफ जुगाड़ पुस्तक किसने लिखी है दोस्तों? तो यह लिखी है दोस्तों सावा नकवी ने लिखी है। दोस्तों, चिपको आंदोलन किस राज्य से संबंधित है दोस्तों? चिपको आंदोलन दोस्तों किस राज्य से संबंधित है? तो यह दोस्तों कर्नाटक राज्य से संबंधित है। खरष्टी लिपि को सबसे पहले पढ़ने वाला था दोस्तों? खरष्टी लिपि सबसे पहले किसने पढ़ी थी दोस्तों? तो यह पढ़ी थी जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ी थी। किसने पढ़ी थी? जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ी थी। दोस्तों, सबसे बड़ी धमनी का क्या नाम है दोस्तों? दोस्तों, हमारे शरीर की सबसे बड़ी धमनी का क्या नाम है दोस्तों? तो क्या नाम है? आवर्टा। क्या नाम है? आवर्टा।
ऐसी कौन सी लिपि है हिंदी की, ऐसी कौन सी लिपि हिंदी की है जिसका उपयोग सामान्यतः होता है दोस्तों? तो किसका उपयोग दोस्तों सामान्यतः होता है दोस्तों? तो देवनागरी लिपि का उपयोग दोस्तों सामान्यतः होता है दोस्तों। क्षेत्रफल की दृष्टि से 6 सबसे बड़े देश कौन है दोस्तों? तो नंबर 1 रूस, नंबर 2 कनाडा, नंबर 3 चीन, नंबर 4 यूके, नंबर 5 ब्राज़ील, नंबर 6 ऑस्ट्रेलिया है दोस्तों। कंप्यूटर में संचार के लिए प्रोटोकॉल कौन सा है दोस्तों? तो कौन सा प्रोटोकॉल है दोस्तों? आईपी एड्रेस है दोस्तों। जीएसटी संविधान का कौन सा संशोधन है दोस्तों? जीएसटी संविधान का कौन सा संशोधन है दोस्तों? तो यह दोस्तों संविधान का 101वां संशोधन है दोस्तों। पराबैंगनी किरणों से कौन सी सुरक्षा प्रदान होती है दोस्तों? पराबैंगनी किरणों से दोस्तों कौन सी सुरक्षा प्रदान होती है दोस्तों? पराबैंगनी किरणों से कौन सी गैस सुरक्षा प्रदान करती है दोस्तों? तो कौन सी दोस्तों गैस सुरक्षा प्रदान करती है दोस्तों? ओजोन परत जो है पराबैंगनी किरणों से सुरक्षा प्रदान करती है दोस्तों। ओपेक का मुख्यालय कहाँ पर है दोस्तों? ओपेक का दोस्तों मुख्यालय कहाँ पर स्थित है दोस्तों? तो यह वियना ऑस्ट्रिया में उपस्थित है दोस्तों। विदेशी धरती पर भारतीय ध्वज को फहराने वाला पहला भारतीय व्यक्ति कौन था दोस्तों? तो विदेश की धरती पर जो है भारतीय ध्वज को फहराने वाला कौन व्यक्ति था दोस्तों? तो यह था दोस्तों मैडम भीखा। तो यह दोस्तों था मैडम भीखाजी कामा थी दोस्तों। और ये दोस्तों झंडा कहाँ फहरा था दोस्तों? तो जर्मनी में फहरा था दोस्तों। सूर्य के अध्ययन के लिए इसरो द्वारा कौन सी सैटेलाइट लॉन्च होगी दोस्तों? सूर्य के अध्ययन के लिए दोस्तों इसरो द्वारा कौन सी सैटेलाइट लॉन्च होगी? तो दोस्तों आदित्य L1 दोस्तों लॉन्च होगी दोस्तों। लिटमस किस पौधे से निकाला जाता है दोस्तों? दोस्तों लिटमस जो है दोस्तों किस पौधे से निकाला जाता है दोस्तों? तो यह दोस्तों लाइकेन से निकाला जाता है दोस्तों। पवन ऊर्जा का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है दोस्तों? पवन ऊर्जा का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है दोस्तों? तो यह दोस्तों तमिलनाडु और गुजरात है दोस्तों। भेल का फुल फॉर्म क्या है दोस्तों? भेल का दोस्तों फुल फॉर्म क्या है दोस्तों? भारतीय हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड दोस्तों। विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग कौन सा है दोस्तों? विश्व का दोस्तों सबसे लंबा रेल मार्ग कौन सा है दोस्तों? तो यह दोस्तों है ट्रांस साइबेरियन। कौन है दोस्तों? ट्रांस साइबेरियन। इसकी लंबाई दोस्तों है 9289 किलोमीटर है दोस्तों। यह दोस्तों कहाँ है दोस्तों? तो यह दोस्तों रूस में स्थित है दोस्तों। 2019 में अंतिम सफ़ेद टाइगर की मौत हो गई थी, उसका नाम क्या था दोस्तों? 2019 में अंतिम सफ़ेद टाइगर की मौत हो गई थी, उसका दोस्तों क्या नाम था दोस्तों? तो उसका नाम बाजीराव था दोस्तों। किस चक्रवात ने उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में तबाही मचाई थी दोस्तों? किस चक्रवात ने दोस्तों उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में तबाही मचाई थी दोस्तों? अफान और बुलबुल ने तबाही मचाई थी दोस्तों। भारत में यूएनओ के कितने संगठन हैं दोस्तों? भारत में यूएनओ के कितने दोस्तों संगठन हैं दोस्तों? तो 26 संगठन दोस्तों हैं दोस्तों। जय हिंद दोस्तों, जय भारत।